बहुत समय पहले की बात है। पहाड़ियों की गोद में बसा एक सुंदर सा गांव था, हरा भरा, शांत और खुशहाल। चारों ओर लहराते खेत, रंग बिरंगे फूलों से सजे पेड़ और मधुर चहचहाहट से गूंजते जंगल। इसी गांव में रहता था एक वफादार कुत्ता, नाम था भोला। उसका रंग हल्का लाल, कान थोड़े झुके हुए और आंखों में मासूमियत भरी गहराई। भोला गांव के किसान रामू काका का पालतू था। दिन भर खेत की रखवाली करता, बच्चों के साथ खेलता और रात को दरवाजे पर बैठकर पूरी चौकसी करता। भोला को गांव का हर बच्चा, बूढ़ा और जानवर जानता था, उसकी वफादारी और सज्जनता के लिए। लेकिन भोला के जीवन में एक खालीपन था, कोई खास दोस्त नहीं था उसका। गांव के दूसरे जानवर आपस में खेलते, बातें करते, लेकिन भोला को अपनी जिम्मेदारियां निभाने से ही फुर्सत नहीं मिलती थी। एक दिन की बात है, जब बारिश की हल्की हल्की फुहारों के बीच गांव का आकाश इंद्रधनुष से रंग गया था। भोला खेत के कोने में खड़ा था जब उसने देखा एक छोटी सी गिलहरी जो पेड़ से फिसलकर नीचे गिर गई थी। वो घबराई हुई थी और कीचड़ से सनी थी। भोला दौड़कर उसके पास गया। अरे, तुम ठीक हो ना? भोला ने चिंता जताई। गिलहरी ने सिर हिलाया। हाँ, लेकिन मैं डर गई थी, गिरते समय लगा अब बचूंगी नहीं। भोला मुस्कुराया, घबराओ मत, मैं हूं ना, चलो तुम्हें पेड़ तक छोड़ दूं। गिलहरी ने पहली बार किसी कुत्ते को इतना नर्म और मददगार पाया। उसका नाम था चिंकू, बहुत तेज, चंचल और बातूनी, लेकिन दिल की उतनी ही साफ। भोला ने चिंकू को अपनी पीठ पर बैठाया और पास के एक बड़े पेड़ तक पहुंचाया। चिंकू ने मुस्कुराकर धन्यवाद कहा और उस दिन के बाद से दोनों की मुलाकातें होने लगी। हर सुबह जब रामू काका खेत में जाते, भोला उनके साथ जाता और अब पेड़ों पर बैठी चिंकू उसे देखती, चिढ़ाती और कभी कभी अपने बचाए हुए मेवे नीचे गिराकर उसकी ओर उछाल देती। धीरे धीरे दोनों की बातचीत बढ़ने लगी। चिंकू बोली, तुम्हें कभी ऊंचाई से डर नहीं लगता भोला? भोला ने हंसते हुए कहा, मुझे तो सिर्फ अपने कर्तव्यों से डर लगता है। अगर मैं खेत की रखवाली न करूं तो रामू काका परेशान हो जाएंगे। चिंकू हंसी, वाह, तुम तो बड़े समझदार हो। मैं तो सोचती हूँ उड़ती फिरती रहूं सारी दुनिया में। भोला मुस्कुराया, तुम्हारी आजादी भी बहुत प्यारी है, पर दोस्ती उससे भी ज्यादा। चिंकू थोड़ी देर चुप रही, फिर पहली बार बोली, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? भोला के चेहरे पर खुशियां दौड़ गई। क्यों नहीं, अब से तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। और इस तरह शुरू हुई एक अनोखी, असंभव सी लगने वाली लेकिन बेहद प्यारी दोस्ती। गांव के दूसरे जानवर जैसे बिल्ली, मुर्गा, बकरी आदि को ये दोस्ती थोड़ी अजीब लगी। एक बड़ा जिम्मेदार कुत्ता और एक चंचल उड़ने वाली गिलहरी, दोनों दोस्त। बिल्ली मिन्नी ने टोका, भोला, एक गिलहरी से दोस्ती? वो तो दिन भर कूदती फिरती रहती है, कोई भरोसा नहीं। भोला ने मुस्कुराकर जवाब दिया, कभी कभी भरोसा दिल से किया जाता है, शक से नहीं। धीरे धीरे गांव के जानवर भी समझने लगे कि चिंकू और भोला की जोड़ी अलग जरूर है, पर सच्ची है। लेकिन तभी एक नई मुसीबत गांव के आसपास मंडराने लगी। एक चालाक लोमड़ी जो गांव के जानवरों के बीच फूट डालने का काम कर रही थी। उसका नाम था लोलिता, जो जंगल से आई थी। उसने गांव के शांत जीवन में जहर घोलने का प्लान बना लिया था। उसने देखा कि भोला गांव में सबका भरोसेमंद है और चिंकू की ऊंचाई से नजर रखने की ताकत अलग है। उसने सोचा, अगर मैं इन दोनों को अलग कर दूं, तो गांव को तोड़ना आसान होगा। और इसी के साथ शुरू हुई एक साजिश, भोला और चिंकू के खिलाफ। भोला और चिंकू की दोस्ती दिन ब दिन और गहरी होती जा रही थी। अब वे न सिर्फ साथ समय बिताते, बल्कि एक दूसरे की मदद भी करते। चिंकू ऊंचाई से गांव का नजारा देखती और भोला को बताती कि खेत के किनारे कौन सा जानवर घूम रहा है या कोई अजनबी दिखा है। बदले में भोला उसके लिए पेड़ के नीचे गिरे फल इकट्ठा कर देता। ये रिश्ता अब महज खेल तक सीमित नहीं था, ये एक साझेदारी बन चुकी थी। लेकिन दूर जंगल में एक घनी झाड़ियों के पीछे बैठी लोमड़ी लोलिता इन सबको देख रही थी। उसकी आंखों में चालाकी और मन में एक गहरी साजिश पल रही थी। अगर भोला और चिंकू साथ है तो गांव में कोई मेरी बात पर भरोसा नहीं करेगा। लोलिता ने खुद से कहा, मुझे इन दोनों की दोस्ती को तोड़ना होगा। एक दिन जब भोला खेत के बाहर बैठा झपकी ले रहा था और चिंकू पास के पेड़ पर आराम कर रही थी, लोलिता चुपचाप गांव में आई।
वो पहले मुर्गा टोनी के पास गई। टोनी भाई, लोलिता ने मीठी आवाज में कहा, तुम्हें पता है भोला और चिंकू मिलकर गांव के सारे फल और अनाज चुराने की योजना बना रहे हैं। चिंकू ऊंचाई से निगरानी करती है और भोला चोरी करता है। टोनी चौंका, क्या भोला ऐसा कभी नहीं कर सकता? लोलिता ने चालाकी से जवाब दिया, यही तो उसकी चाल है। वो सबको अच्छा बनकर दिखाता है, लेकिन असलियत कुछ और है। फिर वो बिल्ली, मिन्नी और बकरी गट्टो के पास गई, सभी के कानों में जहर भर दिया। धीरे धीरे गांव के जानवरों के मन में संदेह की दीवारें उठने लगी। अब लोलिता ने अगला कदम उठाया। वह भोला के पास गई, जो उस समय अकेला बैठा था। भोला भैया, लोलिता ने मासूमियत का नाटक करते हुए कहा, आपके लिए एक बुरी खबर है। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा। चिंकू रोज गांव के बाहर किसी से मिलती है और आपका मजाक उड़ाती है। भोला चौंक पड़ा, क्या चिंकू ऐसा क्यों करेगी? आप खुद जाकर देख लीजिए। आज रात वो फिर मिलने जा रही है, कहकर लोलिता गायब हो गई। भोला का मन भारी हो गया। एक पल के लिए उसके मन में शक की रेखा उभरी, क्या वाकई चिंकू मुझे धोखा दे रही है? उस रात भोला चुपचाप खेत के पास गया, जहां चिंकू अक्सर आराम करने आती थी। उसने देखा चिंकू एक पुरानी जड़ के पास बैठी थी और किसी से बात कर रही थी। लेकिन वो जो कोई था, असल में लोलिता ही थी, जो पेड़ों के पीछे से फुसफुसा रही थी। हाँ, मैं भोला को बेवकूफ बना रही हूँ, लोलिता ने चिंकू की नकल करते हुए कहा। भोला ने दूर से यह आवाज सुनी और उसका दिल टूट गया। बिना सोचे समझे वो वहां से लौट गया और अगले दिन से चिंकू से बात करना बंद कर दिया। चिंकू को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो कई बार भोला के पास गई, लेकिन भोला चुप रहा। भोला, क्या हुआ है? चिंकू ने पूछा। भोला ने आंखें फेर ली, तुम्हारे जैसे दोस्त से मुझे कोई मतलब नहीं चिंकू। चिंकू रो पड़ी, पर मैंने क्या किया? भोला ने गुस्से में कहा, तुम ही जानो, अब मुझसे दूर रहो।